महज 3 दिनों में 2 बड़े रेल हादसे। सीमांचल एक्सप्रेस के 9 डब्बे पटरी से उतरे, 6 लोगों की मौत, 30 लोग गंभीर रूप से घायल। पहला हादसा जयपुर सवाई माधोपुर रेल मार्ग पर 1 फरवरी शुक्रवार करीब दोपहर 12 बजे हुआ, जहां जबलपुर से अजमेर जाने वाली दयोदया सुपरफास्ट का इंजन तथा 2 बोगियां पटरी से उतरकर पलट गईं। इससे यात्रियों में अफरा तफरी मच गई। हालांकि गनीमत यह रही कि हादसे में कोई यात्री हताहत नहीं हुआ। दूसरा हादसा आज बिहार के वैशाली जिले में हुआ, जो एक बड़ा रेल हादसा है। दिल्ली से बिहार जा रही सीमांचल एक्सप्रेस के 9 डब्बे पटरी से उतर गए। दुर्घटना में लगभग 6 लोगों की मौत हो गई, जबकि 30 लोग गंभीर रूप से घायल बताए जा रहे हैं। हादसे का कारण रेल की पटरी में आई दरार को बताया जा रहा है। वैसे हादसे की जांच के आदेश दे दिए गए हैं। बिहार से दिल्ली आ रही सीमांचल एक्सप्रेस के यात्रियों ने सोचा भी नहीं होगा कि रविवार का दिन उनके लिए इतनी बड़ी मुसीबत लेकर आएगा। जोरदार धमाकों और झटकों ने नींद में सो रहे यात्रियों को झकझोर कर जगा दिया। आपको बता दें कि सीमांचल एक्सप्रेस ट्रेन संख्या 12,487 जोगबनी से आनंद विहार आ रही थी। सुबह के 3:52 पर ट्रेन ने मेहना रोड को पार किया। इसके बाद वह 3:58 पर सहदे स्टेशन के पास पहुंची, जहां उसके 9 डिब्बे पटरी से उतर गए। रेल मंत्री पीयूष गोयल ने दुर्घटना में मारे गए लोगों के प्रति अपनी संवेदना व्यक्त करते हुए अनुग्रह और सहायता राशि की घोषणा की है। दुर्घटना में मारे गए लोगों के परिजनों को 5 लाख रुपए की अनुग्रह राशि दी जाएगी। वहीं गंभीर रूप से घायलों में प्रत्येक को 1-1 लाख रुपए, जबकि मामूली रूप से जख्मी लोगों को 50-50 हजार रुपए की सहायता राशि दी जाएगी। सभी घायलों के इलाज का खर्च रेलवे वहन करेगा।